हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो जो है अदरक को लेकर के है। तो अदरक जो है ना, बरसात में कितना भी बचा के रखो तो वो सड़ ही जाते हैं। तो चलिए, अदरक को मैंने यहाँ पे अच्छे से घस लिया है। उसके बाद मैं इसको तवे पे रख करके अच्छे से भून लूँगी। और भूनने के बाद इसको तब तक भूनूंगी जब तक कि अच्छे से सूखा ना हो जाए। और सूखा होने के बाद इसका मैं जो भी उसके जो रेसे वगैरह हैं उसको मैं निकाल लूँगी। निकालने के बाद मैं इसको ऐड कर दूँगी चाय पत्ती में। तो ये बहुत ही अच्छा सा नया ट्रिक है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और पसंद आएगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।